हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल डेली फन लाइफ में। किचन एक ऐसी जगह है जहां पर हम महिलाओं का अधिकतर समय व्यतीत होता है। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही घरेलू टिप्स के जो आपके काम को आसान करेंगे ही साथ आपके समय को बचाते हुए आपकी काया को भी निरोग प्रदान करेंगे। दोस्तों, आज मैं अपने घरेलू नुस्खे में आपको बताऊंगी हिचकी के बारे में। हिचकी आने के कई कारण हो सकते हैं। वैसे तो हिचकी आना आम बात है। हिचकी की बहुत सारी वजह है। कभी कभी जो खाना हम खाते हैं उसकी अपचन की वजह से भी हिचकी आ जाती है, या फिर कभी हम दूर ट्रैवलिंग में गए, ज़्यादा टाइम हो गया, हमने पानी नहीं पिया तो उस वजह से भी हिचकी आ सकती है। या खाना खाते समय कोई अनाज फंस गया तो ये भी हिचकी आने की एक वजह हो सकती है। मतलब बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं हिचकी आने के। तो दोस्तों, ये जो हमारा नुस्खा है ये कैसे तैयार करेंगे और किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, ये नुस्खा बनाने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। फर्स्ट, छोटी इलायची, सेकंड, पानी। दोनों की मदद से ही हम बहुत बढ़िया नुस्खा बनाएंगे। देखिए कैसे बनाते हैं इस नुस्खे को। अब हम 4-5 इलायची लेते हैं, छोटी इलायची। एक इमाम दस्ते की मदद से इसको कूटेंगे, बारीक करेंगे। एकदम पाउडर तो नहीं होगा, फिर भी कूट लेंगे उसको इमाम दस्ते में इसमें, लेकिन जितना बारीक हो सकता है हम उतना बारीक करेंगे। अब हमें लेना है एक छोटा पतीला। कूटी हुई इलायची के छिलके और बीज दोनों अलग करके पतीले में डाल दिए और हमने डाला आधा कप पानी। हम इसको गैस पे रखेंगे 5-7 मिनट तक के लिए और उसको पकने देंगे। खूब अच्छी तरह से पक जाए, मिक्स हो जाए, पानी का कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएंगे। हिचकी के इलाज के लिए बहुत ही असरदार, फायदेमंद रामबाण इलाज काम करेगा। इससे आपकी हिचकी की प्रॉब्लम्स कुछ ही मिनटों में बंद हो जाएगी। और हाँ दोस्तों, जिन लोगों को परमानेंट हिचकी की प्रॉब्लम हो तो उन दोस्तों के लिए मैं ये नुस्खा थोड़ा सा अलग तरीके से बताती हूँ। ये जो नुस्खा अभी मैंने बताया, सेम यही प्रोसेस सुबह खाली पेट करना है। प्रोसेस सेम वही रहेगा, लेकिन इसको सुबह खाली पेट पीना है। 8 से 10 दिन तक सेम प्रोसेस करने से हिचकी की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। दोस्तों, कभी भी ऐसी प्रॉब्लम होती है तो इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करना। हमारी बताई गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली में शेयर करें। और हाँ दोस्तों, हमारे चैनल डेली फन लाइफ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।